Okay, students, now continuing from that, what is an organ? Different tissues combine to make an organ. As I have explained that different tissues जो हैं वो combine होते हैं, combine होने के बाद वो organ बनाते हैं. अब organ क्या है? Plant में organs कौन कौन से हैं? देखिए, उसके जो stem है वो उसका organ है, उसके जो roots हैं वो उसका organ है, उसके जो leaves हैं वो plant का organ है. Similarly, flowers are the plant organs. Similarly, buds are the plant organs. ये सारे क्या हैं? ये plant organs हैं. ओके, एंड एट द रिजल्ट व्हेन डिफरेंट ऑर्गन्स कंबाइन टुगेदर दे आर रिजल्ट इन द फॉर्मेशन ऑफ एन ऑर्गेनिज्म. सो व्हाट एन ऑर्गेनिज्म डू? ऑर्गेनिज्म यूजेस हिज डिफरेंट बॉडी पार्ट्स टू परफॉर्म देयर स्पेसिफिक फंक्शन एंड इन दिस वे ही रिमेन अलाइव. फॉर एग्जाम्पल, इफ यू टॉक अबाउट लीव विच इज़ एन ऑर्गन ऑफ द प्लांट, सो द लीव कॉन्टेन फोटोसिंथेटिक टिश्यूज, लीव कॉन्टेन जाइलम टिश्यूज, लीव कॉन्टेन फ्लोएम टिश्यूज, लीव कॉन्टेन प्रोटेक्टिव टिश्यूज. ओके, सो दीज फोर टाइप्स ऑफ टिश्यूज आर बेसिकली प्रेजेंट इन द लीव एंड एवरी टिश्यू हैज़ इट्स ओन जॉब. फॉर एग्जाम्पल, फोटोसिंथेटिक टिश्यूज आर इन्वॉल्व इन फोटोसिंथेसिस, दैट इज it involved in the formation of the food. Similarly, xylem tissues, as we have read previously, that these are involved in the conduction of water and minerals. Phloem tissue is responsible for the conduction of food, and protective tissues are responsible to prevent any kind of rubbing. So every tissue, every kind of cells are performing its own duty. As a result, an organism is alive, is surviving. Okay, then it's about different organs of the plant, like roots, stems. If we talk about roots, we have read in the previous video that roots are basically responsible for the conduction of water and also responsible for the conduction of minerals, and it is also responsible for holding the plant into the soil. So what they do, their job is to hold the plant in the ground, as I have explained. They also take in water and minerals, I have explained. The tips of the roots are sensitive to gravity. That is why they grow down into the soil. Okay, students, now this is the point. As you know what gravitational force is, the force which is basically created by the earth, that everything moves downward. So here is basically the roots are moving downward, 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 and very down into the soil, which is basically due to the effect of gravity. They are very sensitive to gravity. They feel gravity very, very, very high level in the amount. So that's why they grow downward. Okay? कभी किसी की देखिए roots आप लोगों ने जो कभी ऊपर हों soil के अंदर ही होती हैं हमेशा. तो जो roots होती हैं वो बहुत ज़्यादा sensitive होती हैं gravity के लिए. So that's why they move downward. Okay? Then if we talk about stem. Then what stem? Stem क्या करता है? Basically it is a stalk-like structure. Okay? This stalk-like structure is basically responsible for the conduction of food and water and minerals throughout the plant. Roots से क्या है? If you notice this picture, this diagram, roots are originating from here. Then the stem starts. Roots are conducting water, taking food, and to some extent the minerals. So these things are transporting from the root to the stem. Okay, this stem is from this point, this will move toward this leaf. Similarly, they will distribute toward this leaf. Similarly, then it will continue towards the upper side, and from here it will continue toward this side and toward this leaf. So the stem is basically responsible for throughout conduction of the food and to the minerals. Okay, so read, if we start, the stem keeps the plant upright and holds the leaf so they can get the sunlight and exchange gases with the surrounding air. Flowers appear at the end of the stem so insects can get them easily. Here is a new point for you, that flowers are basically present on the end of the stem. End of the stems mean here are different branches. Okay, in this plant there is only leaf and only a single main stem from where different flowers are arising. There are different types of flowers. If you notice that a plant contains different branches. When a plant contains different branches, at the tip, at the end of each branch, there are different kinds of
फ्लॉर्स, कोई भी प्लांट होगा उसकी डिफरेंट ब्रांचेज होंगी और डिफरेंट ब्रांचेज की एंड पर जो है वो हमारे पास जो फ्लॉर है वो ग्रो करता है. ओके, यू हैव टू नोटिस दिस थिंग इन द गार्डन दैट द फ्लॉर विच इज़ ग्रोइंग इज एट द टिप ऑफ द ब्रांच, एट द टिप ऑफ द स्टेम. इन बिटवीन कोई भी प्लांट का जो फ्लॉर है वो यहाँ पर, ये नहीं कि यहाँ से अचानक से कोई फ्लॉर निकला, यहाँ से एक ब्रांच निकलेगी, थोड़ी सी ग्रो करेगी एंड देन एट इट्स टिप बिल्कुल उसकी जो एंड होगा, एंड से मुराद बिल्कुल उसका जो ऊपर वाला हिस्सा है, एट द वेरी हाई टॉप उसके ऊपर जो है वो फ्लॉर जो है वो ग्रो करेगा. ओके, अब जो फ्लॉर्स होते हैं उनके अंदर क्या होता है, मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं. ओके, ये जो मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं और रिप्रोडक्शन का प्रोसेस कैसे होता है ये हमने इसी यूनिट में आगे नेक्स्ट लेक्चर्स आपके आएंगे उसमें हम इन डिटेल इसको स्टडी करेंगे. सो हियर आई एम ओनली जस्ट टेलिंग द फ्लॉर जो है उसके अंदर मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं और एज अ रिजल्ट फ्लॉर की फॉर्मेशन के बाद जो है वो हमारे पास फ्रूट फॉर्मेशन होती है. ठीक है, इफ़ यू हैव नोटिस दैट वी हैव द प्लांट और द ट्री ऑफ पोमीग्रांट. सो बिफोर द फॉर्मेशन ऑफ द पोमीग्रांट देयर इज़ अ फ्लॉर विच इज़ इन ऑरेंज और रेड शेड एंड आफ्टर दैट फ्लॉर इज कन्वर्टेड इन टू द पोमीग्रांट. ओके, सो फर्स्ट देयर आर फ्लॉर्स एंड देन दे आर कन्वर्टेड इन टू फ्रूट एंड एज अ रिजल्ट वेन द फ्रूट इज फॉर्म देयर आर सीड्स इन द मिडल ऑफ द फ्रूट. ओके, सो एनी फ्लॉर एंड द प्लांट्स दीज फ्लॉर्स बेसिकली कंटेन डिफरेंट टाइप्स ऑफ ब्राइट कलर्स दे आर सेंटेड टू सो दैट दे आर अट्रैक्टेड टूवर्ड्स द इंसेक्ट्स एंड वेन दे आर अट्रैक्टेड टूवर्ड्स द इंसेक्ट्स वट विल हैपन वेन दे आर अट्रैक्टेड टूवर्ड्स द इंसेक्ट्स द प्रोसेस ऑफ द पॉलिनेशन विल स्टार्ट. जब पॉलिनेशन का प्रोसेस होगा तो क्या होगा, उनकी फर्टिलाइजेशन होगी, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूट फॉर्मेशन होगी. अब प्लांट्स ने फ्रूट्स बनाने हैं और वो जो फ्रूट्स बनने हैं वो किस तरह से बने हैं वो इंशाल्लाह हम जो नेक्स्ट लेक्चर है उसमें कंटिन्यू करेंगे. अब इसके बाद आपका होमवर्क बेसिकली क्या होगा कि आपने ये वाली रीडिंग करनी है. ठीक है, और ये जो टेस्ट योर सेल्फ है दिस वन, सिमिलरली दिस वन टेस्ट योर सेल्फ, कुछ क्वेश्चन इसमें से हमने प्रीवियसली कर लिए हुए थे, कुछ क्वेश्चन अभी करने वाले हैं. सो कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो मैं आपको उनके आंसर जो है मैं लिख कर दूंगी बिकॉज इफ़ यू विल राइट देन दे विल बी इन डिटेल फॉर यू, सो आई विल कंपाइल देम इन अ शॉर्ट फॉर्म एंड बट द आंसर ऑफ सम क्वेश्चंस यू हैव टू राइट बाय योर ओन सेल्फ. तो अगर आप लोगों ने ये वीडियो देखी होगी, रीडिंग की होगी, सो इट विल बी वेरी कन्वीनियंट फॉर यू. ओके, सो फॉर दिस लेक्चर इट इज़ एन एंड. टेक केयर, स्टे ब्लेस्ड, अल्लाह हाफिज़.